أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہمارے صحابی رسول نے فرمایا مسلمان یعنی مومن یا محسن جو دنیا میں مخرب ہے یا شہداء یا صدیقین صالحین عارفین عابدین اس طرح کے جو اللہ کے چاہنے والے تمام بندوں کو دنیا کے اندر رہنا ایسا ہے جیسے تم آگ پر یعنی فائر آگ پر چل رہے ہو یعنی تمہارے پیروں کے نیچے شولے ہیں جو چنگاریاں بار بار آپ کے پیروں سے جو ہے لپٹ کر آپ کو دنیا میں تکلیف دے رہی اور یہ امتحان آگ کا تم کو اسی دنیا میں زندہ رہ تک سہنا ہے. دوسرا عمر رضی اللہ عنہ نے بتایا کہ مسلمان کی زندگی مومن کی زندگی دنیا کے اندر جو امتحان اللہ نے دیا ہے اس میں آپ نے کہا ایک کانٹیوں کے درخت پر کانٹوں سے بھرا درخت ہے اور اس پر آپ ایک چادر اڑا رہے ہیں اور چادر اڑانے کے بعد آپ اس کو کھینچ رہے ہیں چادر کو اور وہ چادر کے اندر کئی سوراخ پڑ جا رہے ہیں. وہی جو ہے بدنما داغ آج انڈیا کے مسلمان کے اوپر امتحان کا چل رہا وہ چادر کھینچ جا رہی ہندو تمہارے اوپر سے چادر جو ہے بچھا کے کھینچ رہا اور تمہارے اندر زندگی کے پورے داغ سے جو ہے آپ کو بھر دے رہا تکلیف میں ڈال دے رہا. یاد رکھو یہ دو امتحان کے اندر جو بچ گیا اللہ کی کامیابی لے کے چلا گیا خاتمہ بالخیر کے ساتھ دنیا سے کلمے کے ساتھ چلے گیا وہ جنت پا لیا گارنٹی ہے. یہ میں آپ کو غرور کا سر نیچے ہونے والا جو ہے یہ امریکہ اور یہ مودی دھیڑ کا آپ کو بتاؤں گا کیسے ہوتا ہے غرور کا سر نیچے اللہ کیسے کرتا ہے. میک امریکہ گریٹ اگین. 2016 کے پورے اسٹیٹس میں جا کے وائٹ پیپلوں میں وائٹ امریکن پریزیڈنٹ میک امریکہ گریٹ اگین اپنے بلبوتے دعوے پہ اپنے ہاتھ سے کچھ کر گزرنے کی جو حرکت ہے پاور ہے جو اللہ نے سانس کے حساب سے دی ہے جو ہے وہ اپنے نیوکلیئر ویپن سے بہت بڑا ہے سمجھ رہا تھا. میک امریکہ گریٹ اگین اللہ نے ایک ایسا ویپن ڈالا کہ پینڈیمک COVID-19 آپ کچھ بھی کہہ لو ان کو ان امپلائمنٹ سے 3 ہفتے سے کرونا کے بعد دوسرا جو حملہ ہے اللہ کا خورا امریکہ کے اندر 16 ملین لوگ بے روزگار ہو گئے 16 ملین فائل کر دیے ان امپلائمنٹ کے لیے. ایک دو نہیں ہے یہ معمولی بات نہیں ہے. یہ جو ورلڈ کا جو تم سپر پاور بولتے انڈیا والے بڑی گاتے رہتے رشیا کا دوستی چھوڑ دیے اندرا کے بعد امریکہ کی دوستی پکڑ لیا کیونکہ نہرو کا خلاف ہے مودی اور ان کی گاتے رہے اور ان کی پھاڑ دیا 2 ہفتے پہلے جو ہے گولیاں مانگا انہیں نہیں بھیج رہا تھا اس کی ایسا دھوتی پھاڑ دیا مودی کی جبکہ انہیں 100 کروڑ روپیہ خرچ کر کے گجرات میں خوش آمدید بولا تھا ڈونلڈ ٹرمپ کو اور اس کی بیوی کو. اس کے آتے ہی اس کو معلوم ہوا یہاں کے لوگ بولنے لگے امریکہ کی لاپرواہی ڈونلڈ ٹرمپ کی وجہ سے ہوئی. 40,000 چائنا سے مسافر امریکہ میں داخل ہوئے اور ان کو کوئی ٹیسٹ نہیں کرا گیا. اس کے بعد پھیل گیا آج 14,000 لوگ مر گئے اور نیو یارک کے اندر 731 میں ایک دن پہلے بتایا پھر کل 780 یعنی 779 کل ہوئے 731 ڈے بیفور یسٹرڈے 779 ٹوڈے آلریڈی 150 مے بی مور دین. یہ کیا ہے میک امریکہ گریٹ اگین بولنے میں اللہ کا لفظ بولنا
डोनाल्ड ट्रंप भूल गया था कि अल्लाह की मदद आती है, करने वाली जात अल्लाह की होती है। यही बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंशाअल्लाह नहीं बोला था। अल्लाह ने 3 दिन तक जो है जिब्रील अलैहि सलाम आए नहीं थे, जबकि यहूदियों को जवाब देना था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 दिन बहुत तकलीफ दा, बहुत हार्ड गुजरे थे। मजाक उड़ाया जा रहा था यहूदियों का, आपसे सवाल के जवाब नहीं आए, तो जिब्रील अलैहि सलाम 3 दिन बाद आए और कहा कि इंशाअल्लाह कहो, और आज मुसलमान ये भूल गया। इस वास्ते मैं ये बातें बता रहा हूँ, मेरा वीडियो मुसलमान भी नहीं देखता, अफसोस। एक मुसलमान यहाँ रहता अमेरिका में, मेरे बेटे का दोस्त का घराना है ये, उसके वालिद साहब 400 की ग्रासरी खरीद के घर को गए और छींकने लगे बाथरूम में जाके, वो ग्रासरी लोगों ने बाहर फेंक दिया। ये आज हम अनएम्प्लॉयमेंट का वक्त आ गया, ऐसे टाइम पे $400 की खदर ने जैसा मौत की जो है हैबत तारी होने से कहाँ घर में पॉजिटिव कोरोना निकलता बोल के वो खौफ से वो ग्रॉसरी फेंक दी बाहर। अब ये अमेरिका के अंदर सोचो कि मौत कैसा मंडला रही सरों पर लोगों के। मेरे बिल्कुल बाजू में मेरे राइट, ये जो 10th एवेन्यू है इधर, 9th एवेन्यू है लेफ्ट पे, राइट पे 10th एवेन्यू है, मेरे बिल्कुल बाजू में हॉस्पिटल है, लाखों लोग मर रहे हैं। शाम में यहाँ तालियां बजाया जा रहा डॉक्टर्स को और नर्सों को अप्रिशिएट करने, शाम होते ही चीख पुकार हो रही है ये मोहल्ले में, ये गलियों में, ये ब्लॉक्स में। लेकिन कोरोना से खतरनाक जो सुपर पावर बोले, जो हथियार खरीदे, जो हथियार का पैसा बर्बाद करे, जो आज मुसलमान हो या हिंदू हो या क्रिश्चियन हो या जो ज़ोरास्ट्रियन हो या जो है बुद्धिस्ट हो या जो कोई अमेरिका के अंदर चाइनीज़ भी आके जी रहा, आज इनकी जो है अनएम्प्लॉयमेंट के पेमेंट देते नहीं देते, अब सोचो 16 मिलियन क्या करे वो हथियार का पैसा, खाली रख लिए या नहीं देना चाह रहे, जैसा इंडिया का है आज सिचुएशन। 1200 करोड़ बेरोजगार है 2 हफ्तों में, इंडिया का बता रहा हूँ, 2 हफ्तों में 1200 करोड़ है और उसमें लेबर ज़्यादा है, और लेबर घरों को जाने के लिए दिल्ली छोड़ दिया और महाराष्ट्र बॉम्बे छोड़ दिया, जब वो सफ़र करे अपने घरों की तरफ लौटने के लिए तो रास्तों में मर गए। और ये धोती प्रसाद मोदी इतनी गलतियां कर रहा, तो कैसा तुम खाली एक मजहब के बलबूते पे रखे रहे इसको, तुम्हारी मौत आ रही, तुम्हारे से बेरोजगारी आ जा रही, छीन ले रहा तुम्हारा रिज़्क, तुम्हारे पास से जो है दुनिया की ज़मीन छीन ले रहा ये मोदी, इतने गलतियां कर दिया। कई लीडर्स अपोजिशन के बताए, कईयों ने कहा ये जायल है, खास करके वो जो पढ़ा लिखा सुप्रीम कोर्ट का वकील है जो जंतर मंतर के पास दिल जलाते हुए बोलता कि पागल को तुम लोग जो है प्राइम मिनिस्टर बना लिए, गलत आदमी को प्राइम मिनिस्टर बना लिए, इसने जो है 12 करोड़ लोगों को बेरोजगार कर दिया, और इंडिया के अंदर 100 में 28 लोगों ने एम्प्लॉयमेंट है बोल के बताया कल संदीप चौधरी। कैसा जी रहे, खाली हिंदुइज्म कहाँ है रे, मेरा भारत मान कहाँ है, ये इसकी चाटते थे नारे बोलते थे, दुनिया का शक्तिशाली कंट्री 16 मिलियन बेरोजगार, कोरोना तो छोड़ दो 14,000 लोग मर गए ऑलरेडी, यहाँ सबसे ज्यादा दुनिया का सबसे बड़ा जो मौतों का ढेर लग रहा वो न्यूयॉर्क है, छोड़ दो मर बेरोजगारी ले डूबी। पाकिस्तान से लड़ने के लिए हथियार खरीदा था मोदी, गरीबी में 100 करोड़ खर्च करा था इन्हें इसकी खुशामदीद बोलने के लिए वेलकम के वक्त, कैसा तुम लोग पाई पाई कुने सोचते रे हिंदू, तुम्हारे को जो है खाना नहीं है तो उन्हें कैंडल जला बोला, घर कैंडल के पैसे किसके पास है रे, उन लोगों को मार दे रहे ना अरे तुम, उनका घर में खाना भी नहीं है, कैंडल के पैसे भी नहीं है, उनको मार दे रहे तुम ब्राह्मण, कैसी जाहिल जिंदगी रे। इस वास्ते अल्लाह कह रहा है तुम जहन्नुम में जाओगे, हिंदू क्रिश्चियन तुम जहन्नुम में जाओगे, तुमको बचाने वाला कोई नहीं आएगा वहां, तुम जिसका इंतजार कर रहे हैं तुमको बचाने कोई नहीं आएगा, मैं सच बता रहा हूं। ये
अनएम्प्लॉयमेंट का जो सिलसिला जारी हुआ, वर्ल्ड की इकानमी ख़त्म हो गई, पूरा स्टॉक मार्केट गिर गया, इटाली स्पेन पूरे गार में चले गए, उनको अंधेरे में डाल दिया गया, एक कुएं में डाल दिया गया, और सिर्फ और सिर्फ एक मुल्क तुमको बता रहा बेहतरीन काम करके, वो है न्यूजीलैंड। लास्ट ईयर यहाँ पर यही मार्च में, एक साल हो गया पूरा, यहाँ मुसलमानों को मारा गया था न्यूजीलैंड में। अल्लाह ने ये अच्छा काम किया करके, प्राइम मिनिस्टर की अल्लाह ने मदद दी, सिर्फ एक आदमी मरा। गौर करो अल्लाह को पहचानने के लिए, मैं बता रहा हूँ अमेरिका क्या है, ये हिंदू इंडियन क्या है और न्यूजीलैंड क्या है, एक ही आदमी मरा 1200 में, जबकि पूरी दुनिया में एक हिसाब से गिनती हो रही मौतों की, और वो सिर्फ कोरोना की मौतों का हिसाब लगाया जा रहा, 83,000 ऑलरेडी हो गए, 100,000 होने वाले हैं, और जब तक वो ख़त्म नहीं होता पता नहीं 100 क्रॉस करता क्या, फिर यहाँ पर 60,000 एटलीस्ट तो मरेंगे, 240,000 बताए थे, और उसके अंदर से जो है रिकॉर्ड वापस उल्टा छोड़ 60,000 पे आ गया, लेकिन इंसान कंटिन्यू मर रहा। ऐसे वक्त में एक ही कंट्री है न्यूजीलैंड जिसमें एक मरा 1200 बीमारों में, अल्लाह को पहचानो, नहीं पहचानते मरो। मुसलमान तू जाहिल है, तू बेशरम है इंडिया का, तेरे को मैं बता रहा हूँ, तू मेरे को कमेंट मत कर, मैं नहीं देखता तेरे कमेंट्स, हिंदू के बराबर देखता हूँ, वो गाली देता है मुझे, कल भी ये कह रहा है तुम टाइटल कुछ रखते बोलते कुछ हो, बिल्कुल मैं बोलता कुछ और हूँ, मैं बोलता ये हूँ कि मैं 1000 निशानियाँ बताया, अल्लाह हक है, इस्लाम हक है, अल्लाह की कुरान हक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक है, हक बोले तो नहीं मालूम, तो मैं तेरे को हिंदी में नहीं समझा सकता, मेरे को नहीं आती हिंदी उतनी अच्छी। अल्लाह की निशानियां बताया और मेरे बातें जो मैं तुम दीवानगी में समझ रहे वो 100 से ऊपर तक पूरे हो गए फोरकास्ट मेरे। मेरा रुतबा तुमको नहीं चाहिए, मेरा ओहदा तुमको नहीं चाहिए, मेरी तालीम भी तुमको नहीं चाहिए, लेकिन मैं तुमको दो बातों से वीडियो ख़त्म करूँगा। गौर करो ये बात, अल्लाह कह रहा है इंसान मिलके नहीं रहता, कोरिया, नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया हो गया, जर्मन, ईस्ट जर्मन, वेस्ट जर्मन हो गया, अमेरिका, यहाँ पर पॉलिटिकल एतबार से डेमोक्रेसी रिपब्लिकन्स दो ग्रुप होते हैं, हो गया, इंडिया के अंदर हज़ारों ग्रुप, तीन ग्रुप, आरएसएस, बीजेपी, शिवसेना, इंसान मिलके नहीं देता, चाइनीस, चाइना का कम्युनिज्म अलग, रशिया का कम्युनिज्म अलग, ये जो कोरिया का है वो अलग, यहाँ तक के काला कलर का एक अफ्रीकन दूसरे अफ्रीकन से अभी भी अफ्रीका में लड़ाई हो रहे, वो रुकी अभी, वो लोग ड्रग्स बेचने वाले भी जो लोगों को खाना खिला रहे। मैंने यहाँ एक ऐसे आदमी को देखा ब्रुकलिन के अंदर, उसके पूरे टेनेंट्स का किराया माफ़ कर दिया बाबी, मैं उसको सल्यूट करता हूँ। मैं न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर को सल्यूट करता हूँ जिसने ऐसे कंट्रोल में रखा, 4 दिन पहले बताया लॉकडाउन हो रहा और ये 4 घंटे में करा, ये जाहिल को चप्पल से कोई नहीं मार सका, तुम मार ही नहीं सकते क्योंकि उसके पास तुमको सिर्फ और सिर्फ यहाँ ही नहीं सीधा डायरेक्ट जहन्नुम में, हेल में, नर्क में भेजने का प्लान लेके आ गया उन्हें मोदी, और तुम इससे बच नहीं सकते, ये दज्जाल है तुम्हारे लिए क़यामत का, तुम इससे नहीं बच सकते, इसके वार से नहीं बच सकते, तुम हिम्मत नहीं कर सकते, मोट नहीं सकते, इस वास्ते कि तुमको पूरी इकॉनमी के एतबार से भी कुप्पा कर देगा, और फिर जो है जो पहले से दुनिया कह रही है कि ये अमेरिका खुद गारत हो रहा, इसकी दीवानगी में मर जाएगा।